छोटे बच्चों में खांसी के आना, जकड़न रहना, जुखाम होना, एलर्जी होना, नाक का बहना, तमाम प्रकार की सर्दी के कारण दिक्कत होना। अक्सर इस प्रकार की समस्याएं ज़्यादातर ठंडी के मौसमों में आती हैं और लोग बच्चों को लेकर बहुत परेशान रहते हैं। तो परेशान होने की बात, घबराने की बात नहीं है। इस सिरप से मात्र 2 खुराक पिलाएंगे, सर्दी, जुखाम, जकड़न, एलर्जी जैसी बीमारी को 100% निजात पाया जा सकता है। यह एक रामबाण अचूक दवा है जिसके लाखों लोग प्रयोग करते हैं और सर्दी, जुखाम, जकड़न, नाक का पानी जाना, बहुत ज़्यादा एलर्जी होना, खांसी का न सही होना, ये समस्त समस्याओं का एक निवारण है मोंटीकॉप सिरप। मैनकाइंड कंपनी की है, 30 ml की आती है। इस मोंटीकॉप सिरप को आप बच्चों को, छोटे बच्चों को, जैसा कि 1 महीने से लेकर 5 महीने तक हैं तो आप 1 ml से 2 ml पिलाएंगे और 1 साल के बाद 4 ml, 2 साल पर 5 ml, 5 साल पर 7 ml। इस दवा का अगर प्रयोग आप बच्चों को देते हैं, सिर्फ 2 खुराक मात्र दवा से जकड़न, सर्दी का होना, नाक से पानी बहना, अत्यधिक जुखाम आना, खांसी जो बहुत भयंकर आती है एलर्जी के कारण, वो भी इस दवा के प्रयोग से 100% सही हो जाएगी। तो सभी मित्रों से निवेदन है, भाइयों से, बहनों से निवेदन है कि घर में छोटे बच्चों तो हों तो इस दवा का प्रयोग कर आप खांसी, जुखाम, जकड़न की समस्या से निदान पा सकते हैं। धन्यवाद भाइयों।